अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाइयों, मगरिब से काफ़ी देर पहले छत पर आया हूँ, लेकिन मौसम जो है ना वो मगरिब के बाद का बना हुआ है। क्योंकि बाहर ऊपर देखें काले बादल आए हुए हैं, मौसम की तब्दीली है, दोबारा बारिश के इम्कानात हैं। तो इस मौसम की तब्दीली की वजह से ना काफ़ी भाइयों के परिंदे बीमार हो जाते हैं, हमारे भी बीमार होते हैं, बाकी भाइयों के बीमार होते हैं। ठीक है, तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम शौकीन भाइयों के शौक़ को सलामत रखे। ठीक है, और शौक़ में बरकत अता करे, और हमारे शौकीन भाइयों को भी अल्लाह ताला सलामत और सलामती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। ठीक है, जज़ाकल्लाह।